बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है खांसी और दमा के लिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फटकड़ी को पानी में हल कर कर दिन में 3 बार एक छोटा चम्मच पीने से खांसी से निजात मिल जाती है। शहद में मिलाकर सुबह शाम लेना दमा और खांसी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।